All right, friends. Now you refer your question number 12, page number 12 from question book and question number 12, page number 2.11 from solution book. Solution book, question book. Say yes, my friend. Okay. The standard time of a job is 100 hours. What is the time allowed? Is 100 hours. The standard time for a job is 100 hours. The job has been completed by Amar in 60 hours, Akbar in 70, and Antony by 95. The rate of payment is 1 rupee per hour. The bonus system applicable to job is as follows. Percentage of time saved to time allowed. Bonus aapko milega. Saving up to 10%, 10% of the time saved from 11 to 20, 15% of time saved from 21 to 40, 20% of time saved from 41 to 100, 25% of time saved. Calculate the total earning of each worker and also the rate of earning per hour. And the rate of earning per hour and the rate of earning per hour. Okay, friends. Pehle apan wahi given karke likh lete hain. Given your Amar, your Akbar, Anthony. What is the standard time? Standard time is 100 hours. Standard time in hours is 100. What is the actual time? Actual time taken is 60 hours, 60, 70, 95. Time saved 40, 30 and 5. Percentage of time saved. Percentage of time saved to time allowed. To time allowed. It means 40 by 100 into 100. Alright, friends, then 30 by 100 into 100. ये 40%, ये 30%, 5 by 100 into 100 is 5%. Bonus hours. Bonus hours. Now 40%. Now 40% comes to percentage of time saved to time allowed. From 21 to 40 is 20% of the time saved. 20% of the कौन से रेंज में आता है 21 to 40 तो क्या मिलेगा आपको 20% it means bonus hours will be 20% of 40 it means 8 hours. Then this comes to 30%. 30% comes to 21 to 40 it means 20% of 30 it means 6 hours. Then again 5%, it means 5% means saving up to 10%. 10% of 5 it means 0.5 hours. Say yes or no. Yahan tak aapko clear hua ki nahi hua? What is the time allowed? 100 100 100. What is the actual time taken? 60 70 95. What is the time saved? 40 30 and 5.
टाइम सेव्ड टू टाइम अलाउड 40/100 इज 40%, 30/100 इज 30%, 5/100 इज 5%. Bonus hours 20% of 40 it means 8 hours, 20% of 30 means 6 hours, 10% of 5 it means 0.5 hours. Say yes or no, friends. What are they asking? Calculate the total earning of each worker and also rate of earning per hour. Find out the total earning. Total earning means aapka actual hours plus bonus hours into rate per hour and divided by actual hours. Okay. So it means this is your statement. Statement showing total earnings as well as earning per hour. Earning per hour. कौन कौन से वर्कर्स हैं अपने पास? वर्कर्स एक्चुअल आवर्स, बोनस आवर्स, रेट पर आवर, वेजेस divided by actual hours, earning per hour. कौन कौन से worker हैं? अमर, अकबर, एंटन. What are the actual hours? Actual hours अपने क्या थे? 60, 70, and 95. What are the bonus hours? Is 8, 6, and 0.5. 8, 6, 0.5 into what is the rate per hour? 1. This will be your total wages. It means 68, 76, 95.5 divided by actual hours 60, 70 and 95. It means your 68 divided by 60 is 1.13, 76 by 70 is 1.09, and 95.5 divided by 95 is 1.01. Is this clear or not? Amar, Akbar, Anthony, actual hours आपके पास हैं, bonus hours आपके पास हैं. रेट पर आ रहा है आपको, देन टोटल वेजेस आपका आ जाएगा डिवाइडेड बाय एक्चुअल आवर्स, आपको क्या आ जाएगा? रेट. से यस ऑन वर्कर है अपने पास, एक्चुअल आवर्स प्लस बोनस आवर्स इनटू रेट, टोटल वेजेस कितना एक्चुअल में उसने काम किया, तो इफेक्टिव रेट आपका बराबर आ जाएगा. से यस ऑन फ्रेंड्स, परफेक्टली क्लियर हो. सही है सुनो फ्रेंड्स, प्रॉपरली आपको आइडिया आ रहा है या नहीं आ रहा है आप मुझे बताइए. परफेक्ट क्लियर हो. सो दिस इज योर अर्निंग पर आवर, राइट फ्रेंड्स. नाउ यू रिफर योर क्वेश्चन नंबर 13.
क्वेश्चन नंबर 13, पेज नंबर 13 फ्रॉम क्वेश्चन बुक एंड क्वेश्चन नंबर 13 एंड पेज नंबर 2.11 फ्रॉम सॉल्यूशन बुक फ्रॉम सॉल्यूशन यस क्वेश्चन नंबर 13 पेज नंबर 13 फ्रॉम क्वेश्चन बुक क्वेश्चन नंबर 13 पेज नंबर 2.11 फ्रॉम एंड नाउ दिस इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ लेबर कॉस्ट. लेबर कॉस्ट मैंने आपको क्या बताया था फ्रेंड्स, फर्स्ट डे मैंने आपको क्या बताया था, व्हाट डू मीन बाय लेबर कॉस्ट? एनी अमाउंट व्हिच इज पेड और पेबल, पेड और पेबल इट मींस डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. सपोज आपने वर्कर को वेजेस पे किया एंड यू आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग फॉर पी एफ, अगर आपका एम्प्लॉयर कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है पी एफ के लिए तो वो भी एड हो जाएगा. एम्प्लॉयर अगर कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है ई एस आई सी के लिए तो वो भी कॉन्ट्रीब्यूट एड हो जाएगा और फिर ये आपका निकलेगा लेबर कॉस्ट. फिर ये आपका निकलेगा लेबर कॉस्ट. सही है सर, परफेक्टली क्लियर. ओके, अब आप आ जाइए दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 13. क्वेश्चन नंबर 13 में फ्रेंड्स क्या बोल रहा है अपने को जरा आप देखिए. दी फॉलोइंग आर द पर्टिकुलर्स फॉर अप्रैल 2016. द फॉलोइंग आर द पर्टिकुलर्स फॉर अप्रैल 2016 रिलेटिंग टू फोर एम्प्लॉयज वर्किंग इन डिपार्टमेंट एम ऑफ ए फैक्ट्री एक्सक्लूसिवली फॉर जॉब नंबर 120. फॉलोइंग आर द पर्टिकुलर्स फॉर अप्रैल 2016 रिलेटिंग टू फोर एम्प्लॉयज वर्किंग इन डिपार्टमेंट एम of a factory exclusively for job number 120. Name of the worker is A, B, C, D. Their designation is foreman, mechanic, machine operator, workman. Wages 800 rupees per month, 15 rupees per day, 12 rupees per day, 10 rupees per day. The normal working hours per week of 6 days are 48 at 8 hours per day. ठीक है. Sunday are paid holidays. There were no other holiday during the month. Now provident fund. Provident fund contribution 8% of monthly wages by employer and employees. ESIC employer state insurance contribution was 3% of monthly wages by employee and 5% of monthly wages by employee. A. Net wages payable by employer for the month. The total amount of provident fund contribution to be deposited by employer. ESIC it means employee state insurance contribution to be deposited by employer. Total labor cost to employer for the month of April chargeable to job. The total cost of the job requiring material valued 6000 and overhead 50% of the prime cost. सही है सोना फ्रेंड्स. अब आप आ जाइए सॉल्यूशन आप देख लीजिए पेज नंबर 2.11. सबसे पहले स्टेटमेंट शोइंग नेट वेजेस पेबल, दिस इज योर आंसर नंबर सही है सुनो. व्हाट इज योर आंसर नंबर ए? नेट वेजेस पेबल बाय एम्प्लॉय इट मींस स्टेटमेंट शोइंग नेट wages payable. Okay, what is the net wages payable? It this is in rupees. What are the number of workers? It means name A, B, C and D. 800 rupees per month, it means 800 into 1 is 800, then 15 rupees per day, right? And this is a April month, so 30 days into 15, it means 450. 30 days into 12 is 360.
30 days into 10 is 300. इसको हम क्या बोलेंगे फ्रेंड्स, ग्रॉस वेजेस. ग्रॉस वेजेस इट मींस 800, 450, 360, 300 इज 1910. देन डिडक्शन, डिडक्शन में आपका द अमाउंट ऑफ प्रोविडेंट फंड कॉन्ट्रीब्यूशन टू बी डिपोजिटेड बाय एम्प्लॉयर. ओके, नाउ प्रोविडेंट फंड कॉन्ट्रीब्यूशन वॉज 8% मंथली वेजेस बाय एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय. ईएसआईसी 3% मंथली वेजेस बाय एम्प्लॉय एंड 5% मंथली वेजेस बाय एम्प्लॉय. इट मीन्स पीएफ का पैसा पहले हम लोग काट लेंगे. ओके, व्हाट इज द पीएफ? 8% ऑफ 1910. देन ईएसआईसी, ईएसआईसी इज 3% by employee, it means 1910, and this comes to 1910 ka 8% is 152.8, and 1910 into 3% is 57.3. It means 1910 minus 152.8 minus 57.3 is 1699.9. This is the net wages payable. Net wages payable by the employer. इतना amount हम लोग directly worker को pay कर देंगे. क्या क्या pay करेंगे? 800 रुपीज पर मंथ, 800, 30 रुपीज, 30 डेज 15 रुपीज पर डे. संडे आता है, संडे इज ए पेड हॉलीडे. अप्रैल मंथ है, इसका मतलब 30 इंटू 15 450, 30 डेज इंटू 12 360, 30 डेज इंटू 10 300. ग्रॉस वेजेस 1910, पीएफ, ईएसआईसी 8% ऑफ 1910, 3% ऑफ 1910, एंड नेट वेजेस पेबल इज 1699.9. This is the net wages payable. Net wages payable. This is the net wages payable. ये आपका हो गया friends answer number A. Net wages payable आपका हो जाएगा answer number A. सही answer number. Perfectly आपको clear हो. 1699.9. सब कुछ आपको printed form में दे रखा है. Page number 2.11 पे आपका answer है. आप देख सकते हैं. अब आगे क्या बोल रहा है फ्रेंड्स अपने को, आगे बोल रहा है बी पार्ट. ओके, व्हाट इज द बी पार्ट? राइट, ये आपका हो गया बी पार्ट. स्टेटमेंट शोइंग अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड बाय एम्प्लॉयर. ओके, अब आप आ जाइए फ्रेंड्स नेक्स्ट. दिस इज योर आंसर नंबर बी. स्टेटमेंट शोइंग अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड बाय एम्प्लॉयर. कितना पैसा एम्प्लॉयर बैंक में जमा करेगा, कितना पैसा एम्प्लॉयर बैंक में जमा करेगा. पहला पीएफ कंट्रीब्यूशन, पीएफ कंट्रीब्यूशन बाय एम्प्लॉय. निकाला था ना अपने 8% ऑफ 1910. इट मींस 1910 का 8% इज 152.8, एंड पीएफ कंट्रीब्यूशन बाय एम्प्लॉयर उतना ही वो खुद भी करेगा. एम्प्लॉयर कितना देगा? 8% ऑफ 1910, इट मींस 152.8. इट मींस 152.8 इंटू 2 इज 305.6.
ये पैसा बैंक में डिपॉजिट हो जाएगा। सही है सुनो 305.6 बोलो यस और नो। पहला ये आंसर नंबर बी आपका हो जाएगा स्टेटमेंट शोइंग अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड बाय एम्प्लॉय पीएफ कंट्रीब्यूशन बाय एम्प्लॉय 8% ऑफ 1910 एंड टोटल इज 305.6। ये पैसा हमारा बैंक में डिपॉजिट हो जाएगा बी पार्ट। देन आपका आता है दिस इज सी पार्ट। ओके ये आपका पीएफ कंट्रीब्यूशन आंसर बी हो गया। ये आपका हो गया आंसर नंबर बी। इसको आप मिटा दीजिए आंसर नंबर बी स्टेटमेंट शोइंग अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड बाय एम्प्लॉयर आंसर नंबर बी एंड देन यू गो आंसर नंबर सी। आंसर नंबर सी क्या बोल रहे हैं ईएसआईसी कंट्रीब्यूशन टू बी डिपॉजिटेड इट मींस ईएसआईसी कंट्रीब्यूशन बाय एम्प्लॉय ने कितना दिया था 3% ऑफ 1910 1910 का 3% इज 57.3 प्लस एम्प्लॉयर कॉन्ट्रीब्यूशन इज 5% ऑफ 1910 इंटू 5% इज 95.5 प्लस 57.3 इज 152.8। सही है सुनो ये आपका क्या हो जाएगा 57.3 प्लस दिस 152.8। अगर आप टोटल देखेंगे तो टोटल अमाउंट कितना डिपॉजिट होगा टोटल अमाउंट डिपॉजिट होगा 305.6 प्लस 152.8 इट मींस 458.4। टोटल अमाउंट कितना डिपॉजिट होगा टोटल इज 305.6 प्लस 152.8 इक्वल टू 458.4। सही है 458.4। ये आपका पैसा बैंक में डिपॉजिट हो जाएगा मतलब खुद का भी पैसा डिपॉजिट करेगा जो एम्प्लॉय से काटा है वो डिपॉजिट करना है प्लस खुद का कंट्रीब्यूशन भी करना है। अब अपने को आता है डी द टोटल लेबर कॉस्ट। अब टोटल लेबर कॉस्ट क्या क्या हो जाएगा देखो आंसर नंबर डी क्या बोल रहे हैं टोटल लेबर कॉस्ट इट मींस स्टेटमेंट शोइंग टोटल लेबर एंड कॉस्ट स्टेटमेंट शोइंग टोटल लेबर कॉस्ट। एक तो नेट वेजेस पेएबल कहां पे निकाला था आपने इससे जो आंसर नंबर ए देन आंसर नंबर बी पीएफ कंट्रीब्यूशन आंसर नंबर सी
आंसर नंबर सी, ESIC कंट्रीब्यूशन। आप आ जाइए आंसर ए। ए में हम लोगों ने 11699.9 पे किया है, 16999 हम लोगों ने पेबल है अमाउंट। फिर 305.6 पेबल है, 305.6 पेबल है, और फिर आपका 152.8 पेबल है, 152.8 पेबल। इतने, या इनको दोनों को कंबाइन करके भी लिख सकते हैं। कंबाइन करके लिखेंगे तो क्या आएगा, 305.6 प्लस 152.8 इज 458.4। आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ओके, या फिर अलग अलग भी लिख सकते हैं और कंबाइन करके भी लिख सकते हैं। अप टू यू। टोटल 16999, 305.6, 152.8 इज 2158.3, 2158.3, 2158.3। सही है, सुनो। दिस इज योर नेट वेजेस पेबल 16999, 305.6, 152. दिस इज क्लियर होगा, परफेक्टली क्लियर होगा। बोलो। देन दे आर आस्किंग ई, द टोटल कॉस्ट ऑफ द जॉब रिक्वायरिंग 6000 एज ए मेटेरियल एंड ओवर एट 50% ऑफ द प्राइम कॉस्ट। ओके, इट मीन्स अब आप आ जाइए एंड दिस इज योर आंसर नंबर ई। स्टेटमेंट शोइंग, जॉब कॉस्ट फर्स्ट जे डायरेक्ट कॉस्ट, डायरेक्ट मटेरियल, डायरेक्ट लेबर, प्राइम कॉस्ट। वॉट इज द डायरेक्ट मटेरियल 6000, वॉट इज द डायरेक्ट लेबर 2158.3, 2158.3, 6000 प्लस 2158.3, 8158.3। देन इनडायरेक्ट कॉस्ट इज फैक्ट्री ओवरहेड, फैक्ट्री ओवरहेड इज 50% ऑफ प्राइम कॉस्ट, प्राइम कॉस्ट इज 8158.3, इसका 50% इज 4079.15। ऐड करो 8158.3 इज 12237.4। दिस इज योर फैक्ट्री कॉस्ट। यस और नो, परफेक्टली क्लियर है? आर यू फॉलोइंग ऑन ऑल फ्रेंड्स? बताइए। इट मीन्स आपको क्या दे रखा है, आपको दे रखा है डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट 6000, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट ये आपका हो गया, ये मिलके आपका क्या हो गया, प्राइम कॉस्ट, इनडायरेक्ट कॉस्ट, फैक्ट्री ओवरहेड, ये आपका आ गया एंड दिस इक्वल टू योर टोटल फैक्ट्री कॉस्ट। सही है सर, दिस इज ए योर लेबर स्टेट, परफेक्टली क्लियर हो? बताइए फ्रेंड्स, प्रॉपर आपको क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है?
अब जनरल अपन एक क्वेश्चन ले लेते हैं. दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 14 एंड पेज नंबर 14 क्वेश्चन एंड देन क्वेश्चन नंबर 14 एंड पेज नंबर 2.12 फ्रॉम सॉल्यूशन बुक. ओके. एन आर्टिकल पासेस थ्रू फाइव हैंड ऑफ ऑपरेशंस. ऑपरेशन 1, 2, 3, 4, 5. टाइम पर आर्टिकल 15 मिनट्स, 25 मिनट्स, 10 मिनट्स, 30 मिनट्स एंड 20 मिनट्स. ग्रेड ऑफ वर्कर ए बी सी डी ई. द वेज रेट इज 0.65, 0.5, 0.4, 0.35 एंड 0.3. द फैक्ट्री वर्क्स 40 आवर्स इन ए वीक एंड द प्रोडक्शन इज 600 डजन पर वीक. प्रिपेयर स्टेटमेंट शोइंग फॉर ईच ऑपरेशन एंड इन टोटल द नंबर ऑफ ऑपरेटर्स रिक्वायर्ड. द लेबर कॉस्ट पर डजन एंड द लेबर कॉस्ट पर वीक टू प्रोड्यूस द टारगेटेड आउटपुट. आपका क्या टारगेटेड आउटपुट है? आपका टारगेटेड आउटपुट है 600 यूनिट्स. आपका क्या टारगेटेड आउटपुट है? आपका टारगेटेड आउटपुट है 600 डजन. कितना है? 600 डजन. ओके. और उसमें आपको क्या चाहिए? उसमें आपको चाहिए प्रिपेयर स्टेटमेंट शोइंग फॉर ईच ऑपरेशन एंड इन टोटल द नंबर ऑफ ऑपरेटर्स रिक्वायर्ड. इट मींस आपके पास प्रोडक्ट है, मींस ऑपरेशन है 1, 2, 3, 4, 5. आपके पास प्रोडक्शन है हर ऑपरेशन में 600 डजन. एक आर्टिकल को बनाने में कितने मिनट्स लगेंगे? मिनट्स को अगर 60 से डिवाइड करेंगे तो आवर्स आ जाएंगे, और आवर्स को, टोटल आवर्स को अगर 40 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास नंबर ऑफ वर्कर्स आ जाएंगे. सही है. सुनो, कैसे करेंगे? स्टेटमेंट शोइंग नंबर ऑफ वर्कर्स. इट मींस दिस इज योर पार्ट वन. स्टेटमेंट शोइंग नंबर ऑफ वर्कर्स रिक्वायर्ड. ऑपरेशन ऑपरेशन देन प्रोडक्शन ओके टाइम पर यूनिट डिवाइडेड बाय 60 मिनट्स यू विल गेट द टोटल आवर्स डिवाइडेड बाय 40 आवर्स. आपको क्या आ जाएगा? नंबर of workers. Operation 1, operation 2, 3, 4 and 5. What is the production? 600 dozen. What dozen equal to 12? Yaad hai na? As per assessment year 24-25, what dozen equal to 12 into what is the time required? Time required is 15 minutes. ये minutes आ जाएंगे आपके 15, 25, 10, 30,
20 divided by 60 minutes. 60 minutes. 60. 60. 60. तो आपके पास क्या आ जाएंगे टोटल आवर्स. सही है सुनो बोलो. ये वन ऑपरेशन टू थ्री फोर फाइव 600 डजन का आउटपुट है. वन यूनिट को बनाने में ये टाइम लगता है. इससे मिनट्स आ जाएंगे. 60 से डिवाइड करेंगे तो टोटल आवर्स अपने को कितने लगेंगे वो आ जाएंगे. इट मीन्स देखो जरा 600 इंटू 12 इंटू 15 आपके मिनट्स आए 108,000 डिवाइडेड बाय 60. इट मीन्स 1800 आपको आवर्स आ जाएंगे. सही है सुनो. देन 600 इंटू 12 इंटू 25 आपके मिनट्स आएंगे 180,000 डिवाइडेड बाई 60. इट मीन्स 3,000 आवर्स. देन 600 इंटू 12 इंटू 10 72,000 मिनट्स आपको लगेंगे डिवाइडेड बाई 60 इज 1,200. 600 इंटू 12 इंटू 30 आपको 216,000 मिनट्स लगेंगे डिवाइडेड बाय 60 इज 3,600. 600 इंटू 12 डिवाइडेड बाय 60. 600 इंटू 12 इंटू 20 मिनट्स इट मीन्स 1,44,000 मिनट्स डिवाइडेड बाय 60 इट मीन्स 2,400. सही है सुनो. एंड नाउ ये अपने को टोटल आवर्स चाहिए. व्हाट आर द टोटल आवर्स चाहिए अपने को. 1800 प्लस 3000 प्लस 1200 प्लस 3600 प्लस 2400 इज 12,000 आवर्स अपने को चाहिए. सही है सुनो. एक वर्कर एक वीक में कितने आवर्स काम कर सकता है. द फैक्ट्री वर्क्स ओनली 40 आवर्स. इसका मतलब एक वर्कर 40 आवर्स काम करेगा और हमको आवर्स चाहिए 1800. इट मीन्स 1800 डिवाइडेड बाई 40 इज 45. 3000 डिवाइडेड बाई 40 इज 75. 1200 डिवाइडेड बाई 40 इज 30. 3600 डिवाइडेड बाई 40 इज 90. 2400 डिवाइडेड बाई 40 इज 60. Then 45, 75, 30, 90 and 60 is 300. सही है सर. 300 हमको टोटल अगर 40 से डिवाइड कर देंगे ये हमारे टोटल आवर्स और आवर्स को अगर हम 40 से डिवाइड कर देंगे हमको क्या आ जाएंगे. दिस इज ए नंबर ऑफ वर्कर्स. सही है सर. ये हमारे 300 हमारे पास क्या आ जाएगा. नंबर ऑफ वर्कर्स. सही है सुनो. ये हमारे पास क्या आ जाएंगे बोलो. ये हमारे पास क्या आ जाएगा फ्रेंड्स. द फैक्ट्री वर्क्स 40 आवर्स इन ए वीक एंड द प्रोडक्शन टारगेट इज 600 डजन एंड द प्रोडक्शन टारगेट इज 600 डजन. सही है सुनो. प्रोडक्शन टारगेट इज 600 डजन. अब अपने को क्या पूछ रहा है. प्रिपेयर ए स्टेटमेंट शोइंग फॉर ईच ऑपरेशन एंड इन टोटल द नंबर ऑफ ऑपरेटर्स रिक्वायर्ड. तो नंबर ऑफ ऑपरेटर्स हमारे क्या हो जाएंगे इज ए 300. नंबर ऑफ ऑपरेटर्स हमारे क्या हो जाएंगे 300. द लेबर कॉस्ट पर डजन एंड द टोटल लेबर कॉस्ट. तो लेबर आवर्स है हमारे पास और आपको रेट पर आवर भी दे रखा है. What is the rate per hour? 0.65 for A, 0.5 for B, 0.4 for C, 0.35 for D and for 3 is 0.3 for E. Say yes or no.
आपके पास आर्स है, आर्स से रेट से मल्टीप्लाई कर दो आपको टोटल वेजेज आ जाएगा, और 600 डजन से डिवाइड कर दो तो पर डजन कॉस्ट आ जाएगा अपने को, द लेबर कॉस्ट पर डजन एंड द टोटल लेबर कॉस्ट पर वीक टू प्रोड्यूस द टोटल टारगेटेड आउटपुट. इट मीन्स स्टेटमेंट शोइंग टोटल कॉस्ट एंड लेबर कॉस्ट पर डजन. इट मीन्स स्टेटमेंट शोइंग टोटल लेबर कॉस्ट एज वेल एज पर डजन. ओके, दिस इज योर ऑपरेशन लेबर आवर्स रेट पर आवर वेजेस डिवाइडेड बाय 600 डजन कॉस्ट पर डजन. क्या क्या आपको दे रखा है? ऑपरेशन लेबर आवर्स रेट पर आवर टोटल वेजेस डिवाइडेड बाय 600 डजन कॉस्ट पर डजन. ऑपरेशन वन, ऑपरेशन टू, थ्री, फोर एंड फाइव. लेबर आवर्स हम लोगों ने निकाले थे 1800, 3000, 1200, 1800, 3000, 1800, 1800, 3000, 1200, 3600, 2400, 3600, 2400. Into what is the rate per hour? Rate per hour is given 0.65, 0.5, 0.4, 0.35, 0.30. ये आपका आ जाएगा वेजेस. सही है, सुनो. इट मीन्स 1800 into 0.65, 1170, 3000 into 0.5, 1500, 1200 into 0.4, 480, 3600 into 0.35 is 1260. 2400 into 0.3 is 720. 1170, 1500, 480, 12, 1170, 1500, 480, 1260 and 720 is 5130. ये आपका क्या हो गया? टोटल वेजेस. ऑपरेशन वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, ये आपके टोटल आवर्स, ये आपका आवरली रेट, ये आपका आवरली रेट, ये आपके क्या हो जाएगा? टोटल वेजेस. सही है, सुनो. डिवाइडेड बाय 600 डजन, डिवाइडेड बाई 600 डजन. इट मीन्स 1170 डिवाइडेड बाई 600 इज 1.95, 1500 डिवाइडेड बाई 600 इज
2.5 480 divided by 600 is 0.80. 1260 divided by 600 is 2.10. 720 divided by 600 is 1.2. 1.95, 2.5, 0.8, 2.10, 1.2 is 8. ये आपका क्या हो जाएगा पर डजन कॉस्ट, सही आंसर, ये आपका क्या हो जाएगा पर डजन कॉस्ट, ये आपका क्या हो जाएगा बोलो पर डजन कॉस्ट, एक डजन का आपका क्या कॉस्ट है वो आपका ये हो जाएगा, सही आंसर, दिस इज योर पर डजन कॉस्ट, ये आपका क्या हो जाएगा पर डजन कॉस्ट, सही आंसर। एक एक प्रेजेंटेशन एक एक पॉइंट आपको क्लियर हो रहा है या नहीं हो रहा है वो आप मुझे बताइए, एक एक पॉइंट एक एक आपको क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो प्लीज आप मुझे बताइए, परफेक्टली क्लियर हो रहा है कि नहीं, एक एक पॉइंट आपको बताइए परफेक्टली क्लियर हो, ओके फ्रेंड्स। एक और आपका एक कंसेप्ट है उसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट ऑफ लेबर टर्नओवर, ओके, कॉन्सेप्ट ऑफ लेबर टर्नओवर, लेबर टर्नओवर, इसको ये भी बोलते हैं लेबर टर्नओवर रेशो भी बोलते हैं, तो रेशो पार्ट में पहले आप बाद में आपको बताऊंगा, पहले अभी मैं आपको बता देता हूँ मीनिंग ऑफ लेबर टर्नओवर, तो आप सॉल्यूशन बुक में देखिए पेज नंबर 2.13, सॉल्यूशन बुक में पेज नंबर 2.13, सॉल्यूशन बुक में पेज नंबर 2.13, इट इज ए रिलेशनशिप बिटवीन द वर्कर्स हु आर अवेलेबल इन ऑर्गेनाइजेशन टू द वर्कर दोज हु आर लिविंग द ऑर्गेनाइजेशन, It is a relationship between the workers who are available in organization to the workers those who are leaving the organization. There are two types of loss due to labor turnover. One is a non-cash loss, उसको opportunity loss भी बोलते हैं, and one is a cash loss. ये definition मैंने आपको दिया है. What is the labor turnover ratio? It is a relationship workers, those who are available in the organization and those who are leaving the organization. कोई भी worker, तो पहले मैं आपको इसका ratio आपको part बाद में समझाता हूँ, पहले मैं आपको बताता हूँ कि what is the loss due to labor turnover. Loss due to labor turnover. एक आपका रहता है अपॉर्चुनिटी लॉस, उसमें आपका कैश बाहर नहीं जाएगा, और एक आपका रहता है कैश लॉस। अब कोई भी लाइक यू नो डीकेसी में हम क्लास चलाते हैं, ये दानी की कॉस्टिंग आर, ये आपका क्लास है, रजिस्टर्ड है दानी की कॉस्टिंग आर में आप क्लास चलाते हैं, डीकेसी की क्लास चलाते हैं। अब मान लो कोई ट्रेंड प्रोफेसर है, कोई एकदम ट्रेंड प्रोफेसर है, और वो अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के जाता है, कोई ट्रेंड प्रोफेसर है और वो ट्रेंड प्रोफेसर आपके ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के चला जाता है, तो उससे क्या लॉस होगा? तो एक तो कैश लॉस है, इसका कुछ भी अगर आपके पास कुछ भी पैसा डिपॉजिट है वो आपको रीपे करना पड़ेगा, पेपर में फिर आपको एड देना पड़ेगा कि भाई प्रोफेसर चाहिए, फिर उसको इंटरव्यू लेने के बाद फिर इसको ट्रेन करो, ये सब आपके क्या है, इन सारी प्रोसेस में आपको क्या लगेगा, कैश। इट मींस पहला ही आपका क्या हो गया, कैश लॉस, मतलब कोई भी ट्रेंड आपका वर्कर है, ट्रेंड वर्कर है अगर वो आपका छोड़ के जाता है, लेबर मींस अगर आपका ट्रेंड वर्कर है वो अगर छोड़ के जाता है, तो पहले उसका जो कुछ भी आपके पास अगर कुछ डिपॉजिट पड़ा है वो आप क्लियर करो, आप एड दो पेपर में भी वर्कर चाहिए,
फिर उसका इंटरव्यू लेगा कोई, फिर उसको ट्रेनिंग देगा, तो ये आपका क्या होगा, कैश लॉस। दूसरा आपका होता है अपॉर्चुनिटी लॉस। अपॉर्चुनिटी लॉस में फ्रेंड्स हम लोग क्या कंसिडर करते हैं कि भाई ये वर्कर होता तो, ये वर्कर होता तो प्रोडक्शन होता, प्रोडक्शन होता तो अपना सेल होता, ये वर्कर होता तो प्रोडक्शन होता, प्रोडक्शन होता तो अपना सेल होता। ओके, ये वर्कर एक्चुअल में यहाँ पे कैश आपका बाहर नहीं जा रहा, हम लोग ये एज्यूम कर रहे हैं अरे यार ये वर्कर होता ना तो अपना प्रोडक्शन होता, अपना प्रोडक्शन होता तो अपना सेल होता, सेल होता तो अपने को प्रॉफिट होता, लेकिन वो वर्कर नहीं है इसके लिए अपने को क्या हो गया, लॉस। तो ये दो तरह के आपके लॉस होते हैं, बट सबसे इंटरेस्टिंग है ये कि हाउ टू कैलकुलेट दिस लॉस, कि ये जो लॉसेस रहते हैं उनको हमको कैसे कैलकुलेट करना चाहिए, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। हाउ टू कैलकुलेट दिस लॉस, वो सबसे इम्पोर्टेंट है। ओके, आप जरा देख लीजिए, पहला क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 पेज नंबर 14 फ्रॉम क्वेश्चन बुक, क्वेश्चन नंबर 15 पेज नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 15 पेज नंबर 14 फ्रॉम क्वेश्चन बुक, एंड क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 एंड पेज नंबर 2.13 फ्रॉम सॉल्यूशन बुक, क्वेश्चन नंबर 15 पेज नंबर 14 फ्रॉम क्वेश्चन बुक, क्वेश्चन नंबर 15 पेज नंबर 2 फ्रॉम सॉल्यूशन बुक, क्या बोल रहा है, बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट को समझिए। The management of Sunrise Limited wants to have an idea of the profit and loss foregone as a result of labor turnover last year. उन लोग को ये पता करना है कि हमारा जो लेबर टर्नओवर हुआ, ये हमारा जो लेबर टर्नओवर हुआ, ये हमारा लेबर टर्नओवर हुआ, उसकी वजह से हमें क्या लॉस हुआ है। द मैनेजमेंट ऑफ सनशाइन लिमिटेड वॉन्ट्स टू हैव एन आइडिया ऑफ प्रॉफिट लॉस्ट फॉरगॉन एज ए रिजल्ट ऑफ लेबर टर्नओवर लास्ट ईयर। लास्ट ईयर सेल्स उनका, लास्ट ईयर का सेल्स हुआ था, लास्ट ईयर का सेल्स हुआ था 66 लाख, लास्ट ईयर का आपका सेल क्या हुआ था 66 लाख, और आपका पीवी रेशो क्या था 20%। मार्जिन में याद है कराया था, व्हाट इज मीन बाय पीवी रेशो, फटाक से कमेंट करो, व्हाट इज मीन बाय पीवी रेशो, इट इज ए रिलेशनशिप बिटवीन कंट्रीब्यूशन एंड सेल्स, ये आपका सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस में से वेरिएबल कॉस्ट एंड कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन और सेलिंग प्राइस का रिलेशन क्या है 20, इसका मतलब वेरिएबल कॉस्ट क्या है आपका 80%, क्योंकि सेल्स आपका क्या रहेगा 100%। लास्ट ईयर सेल्स अमाउंटेड टू 66 लाख, पीवी रेशो इज 20%, द टोटल नंबर ऑफ एक्चुअल आवर्स वर्कड बाय द डायरेक्ट लेबर फोर्स इज 3,45,000, कितने आवर्स हम लोगों ने काम किया है 3,45,000, द टोटल नंबर ऑफ एक्चुअल आवर्स वर्क बाय द डायरेक्ट लेबर फोर्स वॉज 3,45,000 एज ए रिजल्ट ऑफ द डिले by the personal department in filling the vacancy due to the labor turnover, 75,000 potentially productive hours were lost. इसका मतलब वैकेंसी को भरने के चक्कर में हमारा 75,000 आवर्स का क्या हो गया, लॉस। और ये कौन से हैं, ये हैं आपके प्रोडक्टिव आवर्स, इसका मतलब जिनसे प्रोडक्शन हो सकता था वो आवर्स हमारे क्या हो गए, लॉस। एज ए रिजल्ट ऑफ द डिले बाई द पर्सनल डिपार्टमेंट इन फिलिंग द वैकेंसीज ड्यू टू द लेबर टर्न ओवर 75,000 पोटेंशियली प्रोडक्टिव आवर्स वर लॉस। द एक्चुअल डायरेक्ट लेबर आवर्स इंक्लूडेड 30,000 आवर्स एट्रीब्यूटेबल टू द ट्रेनिंग ऑफ रिक्रूट्स, आउट ऑफ विच हाफ ऑफ द आवर्स वर अनप्रोडक्टिव। इट मीन्स ये जो 3,45,000 आवर्स हैं आपके पास, ये जो 3,45,000 आवर्स है इसके अंदर 30,000 आवर्स इंक्लूडेड है, जिसमें से हाफ ऑफ द आवर्स क्या है आपके अनप्रोडक्टिव, इट मींस 15,000 आवर्स आपके क्या है अनप्रोडक्टिव है। इसका मतलब आपने जो ये सेल किया है 66 लाख, वो कितने में से किया है 3,45,000 आवर्स
माइनस 15,000, इट मीन्स 3,30,000 आवर्स। आपका ये जो सेल हुआ है 66 लाख, वो कितने आर से हुआ है? 3,45,000 माइनस 15 इज 3,30,000। द एक्चुअल डायरेक्ट लेबर आवर्स इंक्लूडेड 30,000 आवर्स एट्रिब्यूटेबल टू द ट्रेनिंग ऑफ न्यू रिक्रूट्स, आउट ऑफ विच हाफ ऑफ द आवर्स वर अनप्रोडक्टिव। हाफ ऑफ द आवर्स इज अनप्रोडक्टिव। द कॉस्ट इनकर्ड कॉन्सिक्वेंट ऑन लेबर टर्नओवर रिवील्ड द एनालिसिस द फॉलोइंग। सेटलमेंट कॉस्ट 27,420, रिक्रूटमेंट कॉस्ट 18,725, सेलेक्शन कॉस्ट 12,750 and training cost 16,105. The cost incurred consequent on labor turnover revealed the analysis following. Assuming that the potential production loss due to the labor turnover could have been prevailing prices, ascertain the profit foregone last year on account of लेबर टर्नओवर। तो दो तरह का लॉस अपन को निकालना है, वन इज ए नॉन कैश और अपॉर्चुनिटी लॉस, वन इज ए कैश लॉस। इट मीन्स आंसर नंबर ए, दिस इज योर statement showing profit and loss foregone, statement showing profit and loss foregone due to labor turnover. One is a non-cash loss, और इसको हम बोलेंगे opportunity loss। कितने का सेल हुआ हमारा? 66 लाख। वो बोल रहा है 3,45,000 आवर्स काम किया था, उसमें इंक्लूड है 30,000, आउट ऑफ दिस 50% इज अनप्रोडक्टिव। इट मींस ये 15%, ये जो सेल हुआ है वो हुआ है 3,30,000 आवर्स से, और 75,000 आवर्स हमारा प्रोडक्टिव हमारे पास अवेलेबल था, वो ड्यू टू द फिलिंग द वैकेंसीज हम लोग काम नहीं कर पाए। इसका मतलब 66 लाख का सेल हुआ फ्रॉम 3,30,000 आवर्स। 66 लाख का आपका सेल हुआ फ्रॉम 3,30,000 आवर्स, तो 1 आवर से आपका सेल कितना हो रहा है? 20 रुपीज। लास्ट टाइम आपका सेल हुआ था 66 लाख और आपने आवर्स कितने काम किए थे? आपने आवर्स काम किए थे 345, लेकिन उसके अंदर 30,000 आवर्स ऐसे थे जिसमें से हाफ आपके अनप्रोडक्टिव है। इसका मतलब 30,000 का 50% इज 15,000, आपके पास बैलेंस क्या बचा? 3,30,000। तो 3,30,000 से आपका सेल कितना है? 3,30,000 से आपका सेल कितना है? 3,30,000 से आपका सेल कितना है? 3,30,000 से 66 लाख और 75 से आपका कितना? ओके, इट मींस 66 लाख डिवाइडेड बाय 3,30,000 इनटू 75,000 आवर्स का आपको लॉस हुआ। इट मींस टोटल लॉस सेल हुआ 15 लाख और 20% आपका पीवी रेशियो है। व्हाट योर पीवी रेशियो इज 20%, इसका मतलब आपका अपॉर्चुनिटी लॉस हो जाएगा 3 लाख। लास्ट टाइम जो आपने सेल किया था वो 66 लाख का था। उसमें आपने काम किया था 3,45,000 आवर्स, थ्री फोर्टी फाइव में 30,000 आवर्स ऐसे थे जिसमें हाफ ऑफ 30,000 वॉज अनप्रोडक्टिव। इसका मतलब 30,000 में हाफ अनप्रोडक्टिव है, इसका 15,000 अनप्रोडक्टिव है, तो आपने काम कितना किया? 330।
तो 66 लैक्स में से 330 आवर्स आपने काम किया तो आपको सेल हुआ 66 लैक्स। अब 75,000 आवर्स आप काम कर सकते थे बट वो क्यों लॉस हो गए? ड्यू टू फिलिंग द वैकेंसीज इनटू 20% 3 लैक। और नाउ यू टेक योर कैश लॉस। व्हाट इज द कैश लॉस? पहला ये आपका कैश, ये आप सोच रहे कि यार ऐसा होता तो मेरे को सेल होता, एक्चुअल में आपका कैश बाहर नहीं जा रहा है लेकिन दूसरे में या सेकंड में आपका कैश लॉस हो रहा है। व्हाट इज द कैश लॉस? पहला सेटलमेंट कॉस्ट, सेटलमेंट कॉस्ट 27,420। सेकंड रिक्रूटमेंट कॉस्ट, रिक्रूटमेंट कॉस्ट है 18,725। देन सेलेक्शन कॉस्ट, व्हाट इज द सेलेक्शन कॉस्ट? 12,750। देन ट्रेनिंग कॉस्ट, व्हाट इज द ट्रेनिंग कॉस्ट? इज 16,105। आपका टोटल लॉस हो जाएगा, इट मीन्स 3 लैक्स प्लस 27,420, 18,725, 12,750, 16,100। आपका टोटल लॉस हो जाएगा 3,75,000। ये आपको क्लियर हुआ? टोटल आपका सेल 66 लैक्स, 3,45,000 आवर्स काम किया था, उसमें से 30,000 आवर्स आपने लॉस किए, 15% ऑफ 30,000 इज अनप्रोडक्टिव, वो माइनस कर दिए। इसका मतलब ये जो प्रोडक्ट आपने बनाया होगा 3,30,000 आवर्स से, तो पर आर का आपका सेल है 20 रुपीज। 75,000 आवर्स जो प्रोडक्टिव थे, जिससे प्रोडक्शन हो सकता था आपने नहीं किया, 20% पीवी रेशो, 3 लाख का लॉस हो गया। प्लस देर इज ए कैश लॉस, ये आपका नॉन कैश लॉस है, ये आपका नॉन कैश लॉस है, अपॉर्चुनिटी लॉस है। सेलेक्शन कॉस्ट, देन रिक्रूटमेंट कॉस्ट, देन सेटलमेंट कॉस्ट, रिक्रूटमेंट कॉस्ट, सेलेक्शन कॉस्ट एंड टोटल दिस इज योर ट्रेनिंग कॉस्ट, ये आपका कैश लॉस है। मतलब आपका सेटलमेंट आप वर्कर का करोगे तो मैंने आपको बताया था पे करना पड़ेगा, रिक्रूटमेंट के लिए प्रोसेस करना पड़ेगा, पैसा जाएगा, सेलेक्शन कॉस्ट एंड ट्रेनिंग कॉस्ट। सही है सर, परफेक्टली क्लियर। बोलिए। ऑलराइट, एक और इसमें कंसेप्ट आता है कभी कभी, ये आपको बोल सकते हैं कभी कभी इस टाइप का भी लॉस आपको आता है, वो आप जरा देख लीजिए, मैं आपको बताता हूँ। देर आर 3 टाइप्स ऑफ रेशियो, मैंने आपको क्या बताया था? लेबर टर्नओवर और फिर लेबर टर्नओवर रेशियो आता है। दिस इज योर लेबर टर्नओवर रेशियो, आपने क्या बताया? लेबर टर्नओवर रेशियो। देर आर 3 टाइप्स ऑफ रेशियो। वन इज योर सेपरेशन रेशियो, वन इज ए सेपरेशन रेशियो, वन इज ए रिप्लेसमेंट, रिप्लेसमेंट रेशियो एंड वन इज ए फ्लक्स और मिक्स रेशियो। सेपरेशन रेशियो, रिप्लेसमेंट रेशियो एंड फ्लक्स रेशियो। व्हाट इज सेपरेशन? मींस जितने भी वर्कर आपके ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के चले गए ड्यूरिंग द ईयर, छोड़ के चले गए, तो उसको बोलते हैं नंबर ऑफ वर्कर्स। मैंने दिया भी है, ये लिखा हुआ है आपका सॉल्यूशन बुक में, आप जरा देखिए फॉर्मूलाज फॉर लेबर टर्नओवर, नंबर ऑफ वर्कर्स सेपरेटेड ड्यूरिंग द ईयर। ये मैंने फॉर्मूला आपको लिख के दिया है पेज नंबर 2.13 पे, सॉल्यूशन बुक, सॉल्यूशन
बुक, सॉल्यूशन बुक में पेज नंबर 2.13 पे आपको लिख के दिया है सॉल्यूशन बुक में. सेपरेशन रेशियो, व्हाट इज सेपरेशन रेशियो? नंबर ऑफ वर्कर्स सेपरेटेड ड्यूरिंग द ईयर, नंबर ऑफ वर्कर सेपरेटेड ड्यूरिंग द ईयर डिवाइडेड बाय एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स, एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स ड्यूरिंग द ईयर. ये आपका रहेगा सेपरेशन रेशियो, कितने लोग आपको छोड़ के गए. नंबर ऑफ वर्कर्स सेपरेटेड ड्यूरिंग द ईयर डिवाइडेड बाय एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स. फिर क्या होता है, कभी कभी एक वर्कर को निकालते हैं उसकी जगह दूसरे को रिप्लेस कर लेते हैं, तो नंबर ऑफ रिप्लेसमेंट ड्यूरिंग द ईयर, ड्यूरिंग द ईयर नंबर ऑफ रिप्लेसमेंट ड्यूरिंग द ईयर डिवाइडेड बाय एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स, ये आपका हो जाएगा रिप्लेसमेंट रेशियो. देन नंबर ऑफ वर्कर्स सेपरेटेड प्लस नंबर ऑफ वर्कर्स रिप्लेस डिवाइडेड बाय एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स. नंबर ऑफ वर्कर्स सेपरेटेड, ये मैंने आपको लिखा हुआ है. रिप्लेसमेंट में नंबर ऑफ वर्कर्स रिप्लेस्ड ड्यूरिंग द ईयर डिवाइडेड बाय एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स. और थर्ड में आपका आएगा फ्लक्स में नंबर ऑफ वर्कर्स सेपरेशन ड्यूरिंग द ईयर, नंबर ऑफ रिप्लेसमेंट ड्यूरिंग द ईयर डिवाइडेड बाय एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स. ये तीनों आपको, नंबर ऑफ सेपरेशन डिवाइडेड बाई एवरेज, नंबर ऑफ रिप्लेस डिवाइडेड बाई, यहाँ पे सेपरेशन रिप्लेस दोनों को एड करके एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स. ये सेपरेशन रेशियो, ये रिप्लेसमेंट रेशियो, ये फ्लक्स रेशियो. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय एवरेज वर्कर्स? इट मींस वर्कर्स इन बिगिनिंग, वर्कर एंड एंड डिवाइडेड बाय टू विल बी योर एवरेज वर्कर्स. बिगिनिंग में आपके पास कितने वर्कर्स थे, एंड में आपके पास कितने थे, सब मैंने लिखा हुआ है. ये लिखा हुआ है पेज नंबर 2.14 पर, रीड करिए. एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, वर्कर्स एट द बिगिनिंग, वर्कर्स एट द एंड डिवाइडेड बाय टू. वर्कर्स एट द बिगिनिंग, वर्कर्स एट द एंड, एंड डिवाइडेड बाय टू. ओके, अब इसी पे आपको एक सम भी करा देता हूं. क्वेश्चन नंबर 16 आप जरा देखिए, क्वेश्चन नंबर 16 पेज नंबर 15 क्वेश्चन बुक में है, क्वेश्चन बुक में है आपका क्वेश्चन नंबर 16 पेज नंबर 15 पेज नंबर 15. ओके, एंड सॉल्यूशन बुक में है क्वेश्चन नंबर 16 एंड पेज नंबर 2.14 पेज नंबर 2.14 ये आपका है सॉल्यूशन बुक में, सॉल्यूशन बुक में है. सही है सुनर, ये आपका क्वेश्चन बुक में है, ये आपका सॉल्यूशन बुक. सही है सुनो. फ्रॉम द फॉलोइंग डाटा गिवन बाय द पर्सनल डिपार्टमेंट कैलकुलेट द लेबर टर्नओवर अप्लाइंग सेपरेशन मेथड, रिप्लेसमेंट मेथड, फ्लक्स मेथड. नंबर ऑफ वर्कर्स ऑन पेरोल एट द बिगिनिंग इज 900, एट द एंड ऑफ 1100. इसका मतलब अगर अपने को एवरेज वर्कर निकालना है, एवरेज वर्कर, तो क्या हो जाएगा, बिगिनिंग में 900, एंड में 1100 एंड डिवाइडेड बाय 2. इट मींस 900 1100 डिवाइडेड बाय 2 इज 1000. एवरेज वर्कर्स 900 1100 डिवाइडेड बाय. During the month, 10 workers were left, 40% were discharged, while 25 workers were recruited. Of these, 25 workers were recruited. Of these workers are recruited, the vacancies, those leaving the, and the rest was announced, engaged for expansion.
नाउ क्या बोल रहा है, ड्यूरिंग द मंथ 10 वर्कर्स वर लेफ्ट, 40% वर डिस्चार्ज. इट मींस 10 वर्कर्स लेफ्ट, 40 डिस्चार्ज, 50 हो गए. आउट ऑफ व्हाट इज द एवरेज वर्कर्स, एवरेज 1000 इनटू 100. इट मींस 50 डिवाइडेड बाय 1000 इनटू 100. 50 डिवाइडेड बाय 1000 इनटू 100 आपका क्या आ जाएगा, 5%. मैंने आपको दे रहा है सेपरेशन रेशियो 2.14 पे, देखो सॉल्यूशन बुक 2.14 सेपरेशन रेशियो. इट मींस 10 प्लस 40 इज 50 डिवाइडेड बाय 1000 इनटू 100. ड्यूरिंग द मंथ 10 वर्कर्स वर लेफ्ट एंड 40 पर्संस वर डिस्चार्ज व्हाइल 25 वर्कर्स वर रिक्रूटेड. ऑफ दीज वर्कर्स those who are leaving while rest was announced engaged. उसका अपने को लेना देना नहीं है. तो 25 आपके replace हो रहे हैं out of 1000 में से into 100. it means this is 2.5%. and separation 50, ये 25, ये 1000 into 100 and this comes to 7.5%. देख लीजिए फ्रेंड्स सॉल्यूशन बुक आप जरा देखिए. एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स मैंने कैसे निकाला है, एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स देखो जरा सॉल्यूशन बुक 2.14. एवरेज नंबर ऑफ वर्कर्स इट मींस 900 प्लस 1100 डिवाइडेड बाय 2 आपका क्या आ जाएगा, 1000. देन सेपरेशन, सेपरेशन में 10 प्लस 40 डिवाइडेड बाई 1000 इंटू 100 इज 5%. देन रिप्लेसमेंट में आपका 25 रिप्लेस्ड है इंटू 1000, 100 इज 2.5%. देन फ्लक्स और मिक्स, इट मींस 50 प्लस 25 डिवाइडेड बाई 1000 इंटू 100 एंड दिस कम्स टू 7.5%. सही है सुनो, एक सेपरेशन रेशियो नंबर ऑफ सेपरेटेड कितना हुआ है, एक रिप्लेसमेंट रेशियो, एक फ्लक्स और मिक्स रेशियो, और एवरेज के लिए बिगनिंग एंड डिवाइडेड बाय. ओके, तो इतना प्रैक्टिस करिए. ओके.